460 मीटर तक रनवे पर दौड़कर उड़ान भर सकता है। यानी इसे बहुत ही छोटा रनवे चाहिए होता है और छोटे से छोटे रनवे का इस्तेमाल ये हवाई जहाज कर सकता है। तेजस को 42% कार्बन फाइबर, 43% एल्यूमिनियम अलॉय और टाइटेनियम से बनाया गया है, जिसकी वजह से यह बहुत ही हल्का विमान है। इसका वजन करीब 6,500 किलो है। जी हां, 6,500 किलो वजन है, लेकिन फिर भी हम कह रहे हैं कि यह बहुत हल्का है। यह 3.5 टन विस्फोटक लेकर उड़ान भर सकता है। 3.5 टन विस्फोटक लेकर उड़ान भर सकता है। यह लड़ाकू विमान हवा से हवा में मार करने वाली R-73 मिसाइल्स, 23 mm गन्स, रॉकेट्स और बॉम्ब से लैस है। तेजस के रेडार में आधुनिक कैमरे लगे हुए हैं। इन कैमरों से मिसाइल्स और बॉम्ब्स के लक्ष्य और उनके पाथ यानी रास्ते पर नजर रखी जाती है। दिन हो या रात, यह विमान किसी भी वक्त उड़ान भर सकता है और 17 डिग्री के एंगल पर टर्न भी ले सकता है। तेजस में मिड एयर रिफ्यूलिंग की तकनीक मौजूद है। इसके जरिए विमान में हवा में ही ईंधन भरा जा सकता है। और आज आपके लिए समझना भी जरूरी है कि भारत जैसे देश को स्वदेशी लड़ाकू विमान बनाने में इतना समय क्यों लगा, क्योंकि आपने अक्सर ये बात जरूर सुनी होगी कि आजाद हुए 70 साल बीत गए, लेकिन हम अपना खुद का फाइटर जेट नहीं बना पाए। बड़ी शर्मिंदगी होती है ये बात सुनकर। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि वर्ष 1985 में जब पहला स्वदेशी HF-24 मारुत बॉम्बर एयरक्राफ्ट रिटायर हुआ था, उसके कई वर्षों तक भारत के पास अपना खुद का कोई फाइटर जेट नहीं था। हम सारे फाइटर जेट्स विदेशों से खरीदते थे। 1980 के दशक में जब हल्के लड़ाकू विमान बनाने की परियोजना शुरू की गई, तो उस वक्त इसमें कई अड़चनें आईं, जिसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर से लेकर बड़ी लागत जैसी तमाम दूसरी वजहें शामिल थीं। हालांकि इसमें एक बड़ी बाधा यह भी थी कि भारत के पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट को उस वक्त हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की काबिलियत पर भरोसा नहीं था। इसके बाद वर्ष 1998 में पोखरण में भारत के परमाणु परीक्षण के बाद अमेरिका ने बहुत सारे तरीके के प्रतिबंध लगा दिए थे, जिसका नतीजा यह हुआ कि HAL को इस दिशा में काम करने के लिए फिर से शून्य से यानी जीरो से शुरुआत करनी पड़ी। उदाहरण के तौर पर फ्लाई बाय वायर मैकेनिज्म को डिकोड करने और उसे एस्टेब्लिश करने के लिए भारत के वैज्ञानिकों को 20 साल लग गए। ये एक ऐसा कंप्यूटर रेगुलेटेड सिस्टम होता है जिसकी मदद से फ्लाइट्स को कंट्रोल किया जाता है। कीमतों की बात करें, पैसे की बात करें, तो एक तेजस फाइटर जेट बनाने में करीब 220 करोड़ रुपए की लागत आती है। ये कम ज्यादा हो सकती है, इस बात पर निर्भर करता है कि उसकी फिटमेंट कैसी है और उसमें कितने फीचर्स हैं। सुखोई की बात करें तो एक सुखोई विमान की कीमत 300 करोड़ रुपए से लेकर 450 करोड़ रुपए तक होती है। ठीक इसी तरह मिराज 2000 की कीमत 150 करोड़ रुपए और मिग 29 फाइटर जेट की कीमत लगभग 143 करोड़ रुपए के आसपास है। जबकि तेजस की श्रेणी के F-16 लड़ाकू विमान, जो कि अमेरिका बनाता है, F-16 विमान की कीमत 95 करोड़ रुपए से लेकर 122 करोड़ रुपए तक होती है। स्वीडिश लड़ाकू विमान ग्रिपेन की लागत 260 करोड़ रुपए से लेकर 390 करोड़ रुपए तक होती है। ग्रिपेन को 1 घंटे की उड़ान के बाद 6 से 10 टेक्नीशियंस आधे घंटे में ही नई उड़ान के लिए तैयार कर सकते हैं। इन मानकों की दृष्टि से यह लड़ाकू विमान दूसरों से कहीं आगे है और भारत की एयरफोर्स इसे खरीदने में भी इच्छा जाहिर कर चुकी है। फ्रांस के राफेल फाइटर जेट को 1 घंटे की उड़ान के बाद नई उड़ान के लिए तैयार करने के लिए 15 टेक्नीशियंस को एक साथ काम करना पड़ता है और अमेरिका के F-35 लाइटनिंग 2 को तैयार करने के लिए 30 से 35 टेक्नीशियंस की आवश्यकता होती है। ग्रिपेन के 1 घंटे की उड़ान भरने के लिए करीब 3 लाख रुपए प्रति घंटा की कीमत आती है, जबकि राफेल की उड़ान के लिए 9,73,000 रुपए प्रति घंटे का खर्च आता है। यानी 1 घंटे की उड़ान के लिए करीब 9.5 लाख रुपए का खर्चा होता है। इसका मतलब यह हुआ कि राफेल की उड़ान ग्रिपेन की उड़ान से करीब 3 गुना महंगी होती है। अब आपको यह समझ में आया होगा कि जब फाइटर जेट उड़ता है तो कितनी महंगी उड़ान होती है वो, और उसमें कितना पैसा लगता है एक उड़ान में।
तेजस की बात करें तो हर 100 घंटे की उड़ान के बाद इसे 20 घंटे के मेंटेनेंस की जरूरत होती है, जबकि F-16 को 100 घंटे में सिर्फ 3.5 घंटे और ग्रिपेन को सिर्फ 6 घंटे के मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है। यहां तेजस को ज्यादा मेंटेनेंस की जरूरत है। किसी भी दुश्मन की ताकत के बारे में पता लगाना हो या सेना पर हमला करना हो, जमीनी हमला करना हो या समुद्र में दुश्मन के जहाज को नष्ट करना हो, सैनिकों को एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचाना हो या थल सेना की मदद के लिए जमीनी युद्ध के दौरान हवाई हमले करने हो, इन सभी कामों के लिए एक ही चीज की सबसे ज्यादा जरूरत होती है और वो है लड़ाकू विमान। इसलिए आज दुनिया में जिस देश के पास सबसे ताकतवर वायुसेना होती है उसे ही सबसे शक्तिशाली माना जाता है। तेजस ने भारत की वायुसेना को एक नई ऊर्जा दी है और आने वाले समय में यही ऊर्जा भारत को सैन्य क्षेत्र में एक महाशक्ति बनाएगी। इसलिए आपको इस लड़ाकू विमान पर आज गर्व होना चाहिए। हमारे देश के वैज्ञानिक, हमारे देश के इंजीनियर और डॉक्टर्स जब कोई बड़ा काम करते हैं, कोई ऐसा काम करते हैं जो इस देश में पहले कभी नहीं हुआ, तो उस पर पूरे देश को गर्व होना चाहिए और देश के लोगों को अपने वैज्ञानिकों की ऐसी उपलब्धियों का प्रचार और प्रसार करना चाहिए, उनका समर्थन करना चाहिए, उनका हौसला बढ़ाना चाहिए। इसीलिए आज हम ये कह रहे हैं कि तेजस जैसे फाइटर जेट का प्रचार अगर भारत के लोग नहीं करेंगे, अगर हम लोग नहीं करेंगे, तो फिर कौन करेगा? ये पूरे देश का फर्ज है। भारत का अपना फाइटर जेट, भारत का अपना LCA यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट,